छोटे हनुमान जी की हालत देखकर वायुदेव इंद्रदेव पर बहुत क्रोधित हो जाते हैं। वायुदेव के क्रोधित होने से पहले पूरी दुनिया में सभी लोग रोज की तरह अपने अपने काम कर रहे थे। कोई बाजार जा रहा था तो कोई अन्य काम में व्यस्त था। जंगल में सभी पक्षी आसमान में उड़ रहे थे और जानवर जमीन पर दौड़ रहे थे। लेकिन जैसे ही वायुदेव क्रोधित होते हैं, वे पूरी दुनिया की सारी हवा अपने अंदर खींचने लगते हैं और इस प्रकार पूरी दुनिया को नष्ट करने लगते हैं।